गाइज अपने चैनल पे किसी का भी प्रमोशन तो किया नहीं है। आओ आज एक बच्चा आया अपने ट्यूशन का प्रमोशन कराने के लिए, तो आओ करते हैं इसके ट्यूशन का प्रमोशन। ये हमारा जो बच्चा है ये करा रहा है अपने ट्यूशन का प्रमोशन, क्योंकि इसके सर जी ने कहा प्रचार करने के लिए। तो क्या खिलाओगे प्रमोशन करेंगे तो? लड्डू खिलाने के लिए बोल रहा है। तो क्या नाम है तुम्हारे कोचिंग का? सम्राट एजुकेशन पॉइंट दानापुर। कहाँ है कोचिंग तुम्हारा? बौराबा के मंदिर के पीछे जस्ट जाएंगे गाइस तो आप लोग को मिल जाएगा। तो कितने क्लास के बच्चे जा सकते हैं? 1 से 10 तक के बच्चे जा सकते हैं गाइस। इसमें क्या क्या है? इसमें कौन सा क्लास है, क्या क्या पढ़ाई होती है? नवोदय CHS विद्या ज्ञान सैनिक स्कूल। तो गाइस जैसे देख सकते हैं इसमें नवोदय CHS सबका तैयारी किया जाता है। अगर आपको भी ये एड्रेस टिके, अच्छा पढ़ाई होता है, अच्छा बताए पढ़ाई। ये बच्चा बोल रहा है अच्छा पढ़ाई होता है, तो तुम भी तैयारी कर, उसी में पढ़ते हो ना? हाँ तो ये इसी में पढ़ता है। तो गाइज आप वीडियो देख रहे हो, अगर आप लोग को कोचिंग चाहिए 1 से 10 तक बच्चे के लिए अच्छी पढ़ाई के लिए, तो ये इस कोचिंग में जा सकते हैं। आज के लिए धन्यवाद।